खांसी के मौसम में हम विभिन्न प्रकार के सिरप का प्रयोग करते हैं। कुछ लोगों को बलगम वाली खांसी होती है। बलगम वाली खांसी के लिए मैकबेरी एसटी का प्रयोग करना चाहिए। ये गाढ़े बलगम को पतला कर देता है और आसानी से हमारे शरीर से निकाल देता है। टर्बोलिन फेफड़ों तक वायुमार्ग को पहुंचाकर सांस लेने में आराम पहुंचाता है। टर्बुटालिन खांसी, अस्थमा और चेस्ट के कठोरता को दूर करता है। यह खांसी की सहायता से बलगम को बाहर निकालता है। गुआफेसिन म्यूकस को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी के बलगम का आसानी से बाहर निकलना और आसान हो जाता है। यह खांसी में भी काम करता है। इस सिरप का प्रयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।